Student, welcome to our channel SD School Online Education. I am your class teacher Mukesh. My topic is sound of vowel I. तो बेटा हम पढ़ेंगे साउंड ऑफ वोवल आई के बारे में. ओके, रीड अलाउड. KID किड, PIN पिन. जो हमारा देखो ये रेड लाइन से आई बना हुआ है ना, ये हमारा क्या है, आई वोवल. BIN बिन. ZIP जिप. SIT सिट. LID लिड. FISH फिश. DISH डिस. रीड सम मोर वर्ड्स विद साउंड आई. RIN रिन. BIN बिन. TIN टिन. FIN फिन. SIN सिन. LID लिड. HID हिड. RID रिड. MID मिड. BID बिड. DIP डिप. LIP लिप. SIP सिप. NIP निप. TIP टिप. FIT फिट. BIT बिट. HIT हिट. KIT किट. LIT लिट. FIG फिग. WIG विग. DIG डिग. BIG बिग. ZIG जिग. ओके स्टूडेंट.